तो भाई आज की वीडियो में हम चलाने वाले हैं लैम्बोर्गिनी कार। यहाँ पर आपके सामने देख सकते हो ये रही अपनी लैम्बोर्गिनी। तो भाई इसको करेंगे थोड़ा सा मॉडिफाई, फिर चलेंगे इससे मारेंगे अपलोडिंग। भाई सुपर कार से अपलोडिंग मारने में बहुत मजे आएंगे। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो एंड तक जरूर देखना यार, प्लीज़ भाई। तो भाई करते हैं इसकी मॉडिफाई फटाफट से, लेकिन आप लोग उससे पहले यार प्लीज़ भाई वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो सभी लोग फटाफट से भाई। तो चलते हैं भाई इसको लेकर के, मतलब अपलोडिंग करेंगे भाई इससे। तो पहले करते हैं इसकी मॉडिफाई, लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है भाई यार, प्लीज़ वीडियो एंड तक जरूर देखना यार, प्लीज़ भाई यार, प्लीज़ भाई। तो भाई इसको ऊंचा करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा, इसीलिए इसके लाइविल चेंज करेंगे खाली। तो भाई इसमें लाइविल लगाएंगे कोई ब्रांडेड से देख के। ओके चलो यही वाले लाइविल लगाते हैं इसमें। भाई इंडिया का फ्लैग व्लैग तो मतलब लगा नहीं सकते हैं, तो इसके अंदर बैठते हैं, इसका कलर चेंज करते हैं पहले भाई। फिर चलेंगे मारेंगे इससे अपलोडिंग और राइडिंग वूडिंग करेंगे भाई। बहुत मजे आएंगे इस वीडियो में, लेकिन आप लोग यार प्लीज़ भाई यार वीडियो एंड तक जरूर देख लेना प्लीज़ भाई। ओके सोचे हो गया। तो भाई ये कलर कैसा लग रहा है बता देना भाई। 3-4 कलर आपको दिखा दे रहे हैं, आप लोग कमेंट में बता दिया करो यार कौन सा कलर अच्छा लगता है भाई। वही कलर मैं रखा करूँगा भाई। इस कलर पे तो हम बना चुके हैं भाई, ग्रीन कलर पे बता दो यार, कमेंट में बता दिया करो यार प्लीज़ भाई यार। तो भाई यही कलर रखते हैं जो हमने अभी पहले रखा था। तो ये कलर कैसा लग रहा है एक बार बता देना। लेकिन एक मिनट, तो चलो यही कलर रखते हैं भाई। आपको ये कलर कैसा लगा कमेंट में एक बार बता देना। चलते हैं भाई इसको लेकर के मारेंगे अपलोडिंग और राइडिंग वूडिंग करेंगे, बहुत मजे मिलेंगे आपको इस वीडियो में। तो हो सके तो वीडियो एंड तक जरूर देख लेना। कहाँ जा रही है भाई कुछ पता नहीं चल रहा भाई। भाई कहाँ? ओ अच्छा भाई शुरुआत ही अपलोडिंग से करी आज अपन ने, देख रहे हो अपलोडिंग से शुरुआत ही कर दी भाई। एंडिंग में कितना मज़ा आएगा, इसीलिए आप लोग प्लीज़ वीडियो एंड तक जरूर देखना है, जरूर जरूर प्लीज़ भाई। भाई इसको उड़ा दूंगा बिल्कुल मैं, उड़ा। भाई वैसे एक बात है भाई, बहुत फास्ट गाड़ी है, एकदम ब्रांडेड तरीके से चलती है, मज़े भी आते हैं भाई। लेकिन आप लोग प्लीज़ एंड तक जरूर देखियो यार भाई। भाई सामने पहाड़ पर अभी पेड़ नहीं दिख रहा, देखना कितनी जल्दी बढ़ जाए देखो ये भाई। देखा था कितनी स्पीड में आ गए यहाँ पर पेड़, अभी वहाँ से नहीं दिख रहे थे, यहाँ से दिखने लगे। इधर जाएंगे नहीं, पेड़ों में टकरा जाती है गाड़ी, डैमेज हो जाएगी, खर्चा बढ़ जाएगा। खर्चा बढ़ाना नहीं है मुझे बिल्कुल, इसीलिए बोल रहा हूँ भाई। भाई क्या ही मस्त तरीके गई भाई, गई अब तो गई, अब कुछ नहीं कर सकते। चलो कोई नहीं, फिर से लेकर आ गए अपन वहीं पर, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो भाई ये आ गया अपना थंबनेल। तो आपको थंबनेल कैसा लग रहा है एक बार बता देना कमेंट में। तो चलो भाई अभी इसको फिर से लेकर के चलते हैं रोटेशन।
सुबह नहा लियो फिर। जाए तो रहे थे यहाँ वहाँ ने रोक दो। हाँ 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 सफेद टोपी। हाँ हाँ अगर तुम लोग जगह नहीं मिली तो कहे जिनको कि बस लगा कि ये कर लेंगे। हां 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 सुना वो गाना तो अभी एक बार चल रहा है तो वो कह रहा कि तुम्हारी एक रुपया करके करते हैं 1100 के करते हैं वो 3 लाख रुपया निकल बना। अरे वो हम को जो हम हमारा 3 लाख का तो हम अच्छा भैया यहाँ तो काटे के बताएंगे 2 लाख रुपया देंगे और उसका नंबर जगह तुम्हारे नाम करवा देंगे। अगर मुझे कहेंगे ना अभी फोन लगा हम इसे ले मत ना बाल के 2 कंडील संग के आए तो मैं चक्कर लगाओ कल हम इधर ले मार क्या किया तब हमने कुछ पूछा बात फायदा नहीं तो दो फिर चाचा के लेने तो तुम पहले ये गंदी है पापा आ जाते पहले तो मैं दवाई और कोई बात नहीं लगता भाई तो कोई भाव मांगे नहीं
ये बेवजह हम दुनिया है। अगले सारे क्या काम रही है ना, अपने को ये मिल जाए अगले मुठा सारे क्या करेंगे।
दही दिए जो बाकी तिरंगे घूमते हुए क्या कहते एक 1.5 लाख तो चलो ये तो कितनी गई हुई जब अगर 2 दिन अगर काम चाहिए तो शुरू नहीं चाहिए या तो टाइम नहीं कि इतना समय निकालना हैं? वही स्टाफ वाले गिराने में तो यहाँ जाओ तो ये हम स्टाम्प वापस करिए स्टाफ वाले बाबू जी ने या लेकिन ये खरीदारी करते हैं ये खरीदार है ये नहीं आता मांगो जी स्टाफ मेडल को नाम लिखो ठीक बाकी नहीं लिखना तो वो थोड़ी बयाना वाले तो वापस दिए ही वो देखो हमारे लिए मन रही है पहले तो लोग बहुत जाग रही है अरे प्रधान क्या बोलते अपने कागज नहीं प्रधान के राजा आते नहीं ना तुम्हारी तुम्हें बात भी देखी कागज मोबाइल भेजिए कागज दे दीजिए और भी दिख रहे हो छीन ले मोबाइल बोले तो तुम फिर भी देखो फोटो कॉपी करें तरह में यदि बात बोले काय लीजिए देखो जो अन्य कागज जो है अरे ना बोर्ड में मोबाइल उसमें बनाना जितने लिखो भाई तो एक फोटो लगे 4-5 बताना एक खाली फोटो बाकी भी कागज दोबारा बने ना कोई चीज ना ये फिर मुझे ज़्यादा में सारा पंद्रह तो पूरी बढ़िया 5 मिनट नहीं आप पूरे गाँव में पता चल जाता है कितनी ब्याज है इसमें ठीक है कल से ही कराओ अभी तो कोई लगा है ये काफी कितने देर में ला रहा है ये कहीं को कितने पूरे कागज पूरे मोबाइल का हाँ तो हमारे कागज तो भाव 23,000 की भाव दुगने कि 100 रुपया वापस करो कंपनी खरिया कल लिखा पड़ी में कितनी दार हमारा बना है बताओ 50,000 से 50,000 में 50,000 में कल हमारे तो बात नहीं हुई थी कि भैया पैसा बचाए तो बोल के देना बाकी तो हमारे को आज दे दियो अभी मैं लगे तो ना अभी मैं आया मालिक के पास के ये बुलवाए जी एक 40 रुपये 40 लिखे तो 40 ना 1.5 लाख दिया ये तो यात्रा ही करना था ये तो उधर उसके
4000 तुम्हारे रही है, मतलब तुम नहीं दिया। क्योंकि जहाँ हम तो मेरी है, तुम तो बिजी रहा। वो लड़ाई मेरे टीम में नहीं है। हाँ, सवित्या से। कामों कुछ नहीं है। अरे गूगल मत बनाओ अरे यार, कढ़ैया हाथ जा पवन जलाल को तो रुपये लगे थे। पवन इधर आओ। तो मैंने कहा कि वाले क्या आज वाले नहीं इतना अच्छा जगह है। तो भाई इसको हम भगा भगा कर भाई एकदम पेट्रोल खत्म कर दिया। मैंने एक बार पेट्रोल डरा भी लिया था, लेकिन भाई अब इसको हम फिर से भगाएं जब इन पहाड़ों के ऊपर लेकर चलते हैं फिर से एक बार। तो भाई तेल बस खत्म ही होने वाला है, तेल खत्म करके फिर करते हैं इस वीडियो की एंडिंग। तो भाई किस किस भाई ने वीडियो यहाँ तक देखी एक बार कमेंट में जरूर बता देना है प्लीज़ भाई। तो चलते हैं फिर से इसको पहाड़ों के ऊपर भगाते हैं, अपलोडिंग मारेंगे। तो आप लोग प्लीज़ फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, जिसने भी नहीं किया हो अभी तो प्लीज़ कर लो भाई। तो देखो अभी ये फिर से उड़ेगी भाई। भाई फिर से उड़ेगी। ओके भाई बस तेल खत्म ही होने वाला है, बस थोड़ा सा बचा है भाई, अभी खत्म करते हैं। देखना अभी एक झटके में खत्म हो जाएगा।
चलो भाई नीचे गिर गई तो कोई बात नहीं, जाने देते हैं नीचे ही। अभी भगाते हैं उधर पहाड़ के ऊपर लेकर चलते हैं भाई। भाई तेल खत्म हो गया यार, तो चलो भाई हम करते हैं इस वीडियो को यहीं पर एंडिंग। तो भाई यार प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना यार प्लीज़ भाई। तो बाय बाय।